हाय हेलो नमस्कार, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आर्ट करने वाला नहीं हूँ। आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। जो मैं फ्लिपकार्ट में 3 चीज़ें ऑर्डर दिया था। तो ये चीज़ तो 2 दिन पहले आ चुका है और 2 चीज़ अभी आया और आप लोगों को दिखा देता हूँ कि क्या मुझे मिला। चलो वीडियो को शुरू करते हैं। प्लीज़ लास्ट तक देखना, आप लोगों को जरूर पसंद आएगा। और मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलिए। चलो वीडियो को शुरू। तो मैं 18 चीज़ें फ्लिपकार्ट से मंगाया है जो मैं अभी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। वो तो मैं यूज किया आप लोगों को दिखाने के लिए, वो मैं रख दिया। वो है गाइड पेंसिल, आप लोगों को दिखा देता हूँ। पिछले वीडियो में इस पेंसिल से मैं आर्ट किया था। इस पैकेट में तो 12 पेंसिल मिलता है जो 8B से B तक और HB, F, H, 2H, जो मुझे बहुत अच्छा लगा। और ये है A4 साइज का पेपर जो 70 GSM का पेपर है जो मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। चलो अनबॉक्सिंग कर देता हूँ। कैसे आया? चलो देखो जा रहे। आगे दिया लो चलो देखते हैं किस तरह दिखता है। ज़्यादा अच्छा नहीं मुझे लगता ही था दिखेगा यार, इतना तो अच्छा नहीं है यार। तो मैं ट्राई करने के लिए ये पेपर मंगाया है जो मैं आर्ट करने से ट्राई करूँगी। और वो मैं साइड और ये है ऐसी साइज का 300 GSM का पेपर है। चलो दिखा देता हूँ। ये वस्तु का ऐसी पेपर जो मैं मंगाया था वो तो मैं वाटर कलर है तो मैं पेंटिंग करने वाला हूँ। चलो उसको भी साइड में रखा देता हूँ। ये है एक्सरसाइज का GSM पेपर, बहुत अच्छी तरह से देख लो। और इसकी प्राइस है 396। आप लोगों को वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल और वीडियो को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। बाय बाय।